हम बात करें हैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की। यदि आप इंटरेस्टेड हैं पूरी अपडेट जानने में और कैसे आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, यदि आप एचएससी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो परीक्षा नामक ऐप जो कि प्ले स्टोर पर फ्री में उपलब्ध है, इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर आप टेस्ट सीरीज़ खरीद सकते हैं। ये जो टेस्ट सीरीज बनाई गई है नए पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन लेके बनाई गई है, नए पैटर्न को समझ के उसको ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है परीक्षा ऐप को डाउनलोड करने का, जाइए और आप हमारे कोड को यूज करके 40% ऑफ ले लीजिए। धन्यवाद। तो दोस्तों, आप बात करते हैं हम क्लर्क भर्ती की। तो यहाँ पे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में 196 या 198 क्लर्कों की भर्ती आई थी। उस भर्ती का भी एग्ज़ाम हुआ था और एग्ज़ाम के बाद में दोस्तों आपका जो रिज़ल्ट है वो जारी कर दिया गया है। यहाँ पे हम साइट एक बार ओपन कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे साइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पे देखिए, ये थी एडवर्टाइजमेंट 1/2019, 198 थी क्लर्क की बजट, ठीक है। और रिजल्ट ऑफ टाइपिंग पोस्ट टेस्ट, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। और दोस्तों, आप कैसे हैं सभी एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पर आपको रोल नंबर एंटर करना है, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। आपका जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है दोस्तों। और ये इन्फॉर्मेशन शेयर की थी कौशिक साहब ने, तो कौशिक साहब का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी आप अपडेट देते रहिए ताकि समय पर सभी को इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो अपने यहाँ तक देखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।